आज तक आपको सबसे बड़ी टिप कितने की मिली है? शायद 50। $50? हाँ। कभी टिप में आपको किसी ने कार दी है? क्या आप सीरियस हो? हाँ? आप झूठ बोल रहे हो। ये कार की है, ये कार थोड़ी ना है। आप देखना चाहेंगी? बाहर खड़ी है, तो आओ चलें। तो ये रही आपकी चमचमाती ब्रांड न्यू कार। क्या आप सच कह रहे हो? हाँ, अरे ये क्या, आप तो रो पड़ी। क्या ये सच में असली है? हाँ बिल्कुल ये असली है। ये अनलॉक बटन दबा, देखा आई ना आवाज? आज मैं काम पर लेट आई क्योंकि उबर बहुत स्लो थी। Oh my gosh, मुझे विश्वास नहीं हो रहा है। ये मेरे लिए बहुत शॉकिंग है। मुझे ड्राइव भी करना नहीं आता। अब मजे लो कार के। थैंक यू।